सब्सक्राइब कीजिए ज़ायकेदार खाना चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ज़ायकेदार खाना। सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है। इस मौसम में सर्दी, खांसी, बुखार आमतौर पर लोगों को होता ही रहता है। कोई भी सर्दी जुकाम या खांसी से बच नहीं पाता है। सर्दी जुकाम और खांसी से बचने के लिए एक बेहतरीन काढ़े की रेसिपी लेके आई हूँ। इस काढ़े को बच्चे से लेकर बड़े तक सभी पी सकते हैं। सभी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। सर्दी, खांसी, बुखार होने पर हम बार बार मेडिसिन लेते हैं और मेडिसिन के साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं और हर 15 दिन के बाद डबल से सर्दी, खांसी, बुखार, सिर दर्द, शरीर में दर्द हो जाता है। इस काढ़े को आप बनाइए और 3 दिन तक लीजिए। सर्दी, खांसी, बुखार सभी में बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। ये काढ़ा एक बार बनाइए और इसको स्टोर कर रख लीजिए। 2-3 दिन तक ये बिल्कुल भी खराब नहीं होता है। अगर ख़त्म हो जाए तो इसको दोबारा बना लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस काढ़े को बनाना। गैस पर मैंने एक पैन में 1 गिलास भरकर पानी डाला है। 200 ml के लगभग पानी है। अब इस पानी में आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालूंगी। अजवाइन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। जो भी खांसी, सर्दी होती है, इसको निकालने में बहुत ज़्यादा असरदार है। आधा छोटा चम्मच इसमें जीरा डालूंगी। सर्दी के कारण जो भी सिर दर्द और गले में कफ है, उसको निकालने में जीरा बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। पानी में उबाल आने लगा है। मैं गैस की फ्लेम को लो कर देती हूँ। 1 टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। ये भी शरीर में अच्छी गर्मी देता है। हरी इलायची ली है, इस तरह से इनको मैंने खोल लिया है। ये भी मैं इसमें डाल देती हूँ। 8-10 काली मिर्चें हैं, ये मैं इस पानी में डाल देती हूँ। काली मिर्चें गलों में जो खराश है और जो कफ है, बलगम वाली खांसी है, उसको निकालने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। ये 3 लौंग डाल देती हूँ। इसमें मैं 4 पत्ते तुलसी के डालूंगी। तुलसी भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। इससे हमारे शरीर को गर्मी मिलती है। यहाँ तक हो सके तुलसी के पत्ते जरूर डालें। अगर घर में नहीं है तो आसपास पड़ोस में जरूर तुलसी के पत्ते रहते हैं, उसे 2-4 पत्ते तुलसी के लेकर इस काढ़े में डालें। 1/4 चम्मच में इसमें हल्दी का पाउडर डालूंगी। हल्दी भी खांसी जुकाम को भगाने के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर लिया है। अगर मार्केट में गीली हल्दी मिल रही है तो 1 छोटा चम्मच भरकर क्रश की हुई गीली हल्दी डाल दें। गीली हल्दी ज्यादा इफेक्टिव होती है। 1 छोटा चम्मच भरकर मैंने इसमें अदरक लिया है। अदरक को अच्छी तरह धोया और उसको छिलके सहित मैंने कद्दूकस कर लिया है। ये भी इसमें मैं डाल देती हूँ। सर्दियों का मौसम है और अदरक तो हमारे किचन में रहता ही है। अदरक भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है सर्दी, जुकाम, खांसी के लिए। एक बार मैं इनको मिक्स कर लेती हूँ। मिठास के लिए मैं इसमें 1 बड़ा चम्मच भरकर गुड़ डालूंगी। गुड़ डालने से जो काढ़ा है उसमें मीठापन तो आएगा और साथ में गुड़ भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। ये हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाता है, हमारी बॉडी को गर्मी भी देता है। अब लो फ्लेम पर इस काढ़े को अच्छी तरह पकने देना है, जब तक कि ये अपनी क्वांटिटी का आधा नहीं रह जाता। 1 गिलास भरकर मैंने पानी लिया था। जब पानी आधा गिलास के करीब रह जाएगा तो मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी। मैं लो फ्लेम पर धीरे धीरे पकने देती हूँ। लो फ्लेम पर ही इसको पकाना है, जिससे सारे जो हमने मसाले डाले हैं उनका अर्क अच्छी तरह पानी में उतर सके। इस काढ़े को पकते हुए 15 मिनट हो चुके हैं। ये पक पक कर आधा रह गया है। अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसको आपको छान कर बताती हूँ। एक छलनी से इस काढ़े को छान लें। तो देखिए फ्रेंड्स, सर्दी, जुकाम और गले की खराश से बचने के लिए ये बेहतरीन काढ़ा बन चुका है। इस काढ़े को बड़े से लेकर बच्चे तक पी सकते हैं। हल्का गुनगुना ही इस काढ़े को पीना है। अगर बड़े ले रहे हैं तो 2 चम्मच भर भर कर दिन में 3 बार लें और अगर छोटे ले रहे हैं तो 1 चम्मच भर भर कर दिन में 2 बार लें। इस काढ़े को पीने के बाद आधे घंटे तक बिल्कुल भी पानी नहीं पीना है। इस काढ़े को 3 दिन तक कंटिन्यू पीना है। सर्दी, जुकाम, गले की खराश और सर्दी के कारण जो हमारे शरीर में सर दर्द, जकड़न, बुखार आता है, उन सब से हमें आराम मिलेगा। जब भी हमें सर्दी, जुकाम या फिर खांसी हो, इस काढ़े को हम ले रहे हैं। ठंडी चीज़ें या फ्रिज में रखी हुई चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएं। ये काढ़ा हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, हमें बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है। इस काढ़े को आप भी जरूर बनाइए और बच्चे से लेकर बड़े तक सभी को पिलाइए। सभी की खांसी, सर्दी, बुखार छूमंतर हो जाएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक बार फिर जायकेदार खाने में एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।